पॉप की आवाज नहीं आई ना, कैसी आई? पॉप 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 पॉप, वो ज्यादा था ना। एसिड या बेसिस किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो कौन सी गैस रिलीज करते हैं? कैसे पता? हाइड्रोजन। तो कभी भी कोई पूछे कि हाइड्रोजन गैस कैसे कह रहे हो आप, हाइड्रोजन गैस रिलीज कर रही है, तो क्या कहोगे? हाइड्रोजन गैस जैसी कांटेक्ट में आती है फायर के तो पॉप साउंड करती है। कैसी साउंड करती है? पॉप साउंड। याद रखना, हाइड्रोजन गैस जो भी होगी, जिस कहीं भी हाइड्रोजन गैस प्रेजेंट होगी, वो कैसी आवाज करेगी? पॉप साउंड करेगी। समझ में आया? तो अब देखते हैं कि करती है कि नहीं। ठीक है, तो मैं सिंपल क्या करता हूँ इसमें, मैं बता देता हूँ पहले क्या करने वाला हूँ। मैं इसमें पहले सिंपल बेस डालूंगा, स्ट्रॉन्ग बेस, और इसमें फिर क्या डाल देंगे? एल्यूमिनियम फॉइल, जो कि मेटल की तरह वो मेटल की तरह काम करेगी। तो मेटल और बेस जैसी रिएक्ट करेंगे तो कौन सी गैस रिलीज करेंगे? अब मजे की बात, मैंने डालते ही इसमें से ऊपर से बलून लगा देना है, ताकि वो जो एयर निकल ली है, वो जो हाइड्रोजन कह रहे हैं हम हाइड्रोजन है, वो किस में स्टोर हो जाए? बलून में स्टोर हो जाए। वो बलून को बंद करके रख देंगे और उसके बाद लगाएंगे उसको आग। फिर पता चलेगा कि क्या होता है हाइड्रोजन गैस को जलाने में, क्या होता है। उसके बाद की कहानी फिर बताऊंगा, थोड़ी इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले मैं यही करता हूँ, तो सबसे पहले मैं डाल देता हूँ, ये क्या है? कॉस्टिक सोडा। इस कॉस्टिक सोडा को इसमें डालता हूँ। अब इस कॉस्टिक सोडा को मैं क्या, मेरे कैसे, ये अपना बेसिक प्रॉपर्टी शो करेगा? शो कर रहा है अपनी बेसिक प्रॉपर्टी, OH नेगेटिव आयन रिलीज कर रहा है। तो कब करेगा? जब सॉल्यूशन बनेगा, जब पानी के कांटेक्ट में आएगा। अच्छा, मैं जब ये कर रहा था ना, मैं 3 बार फेल हुआ इसमें। 2 बार मेरा हाथ जला, फिर अकल आई थोड़ी। अब मैं बता दूं मेरी गलतियां क्या हो रही। गलतियां क्या, ठीक है पहली बार कर रहा था तो मुझे चीज़ें गलतियां नहीं कहूँगा। मैंने क्या करा, मैं इसमें डालूं जैसी एल्यूमिनियम फॉइल, वो आग निकलने लगे, मैं बलून लगा ही ना पाऊँ, इतनी हीट निकल रही थी, इतनी ज़्यादा हीट थी। दूसरी बार करा, फिर वैसी हुआ। तीसरी बार फिर मैंने थोड़ा दिमाग लगाया और एल्यूमिनियम फॉइल के करे छोटे छोटे टुकड़े, और इसको डाल दिया बलून के अंदर। और बलून के अंदर जैसे टॉफ़ी भरते हैं बर्थडे में, वैसे ही डाला। तो थोड़ा इसमें डाला, थोड़ा सा ही मैंने पहले, अभी वही करने वाला हूँ मैं। तो इसके छोटे छोटे पीस मैंने बनाए और इसको किस में डाला? बलून के अंदर, एक एक करके। अब मैं पहले क्या करता हूँ, इनको जो है छोटे छोटे बनाए, इनको इसके अंदर डाल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं डायरेक्ट इसके अंदर डालूंगा ना तो गैस निकलने लग जाएगी, मेरे को बलून नहीं लगा पाऊंगा, हाथ जल जाएगा मेरा। मैं सोच रहा था कि पहले से हाइड्रोजन के बलून्स बना के रखूं, फिर आप लोग को खाली वो दिखता कि कैसा हुआ है, इसलिए फिर उसमें मज़ा नहीं आता। तो अब देखना, हाँ, मैं जैसी ही इसमें डालूंगा उसके बाद ऊपर एकदम से वो कर लूँगा मैं। ठीक है, हो रहा है? कौन सी गैस भर रही है इसके अंदर? अब मैं पकड़ भी नहीं सकता हूँ, इतना गर्म होगा। ठीक है, अभी जब पूरा हो जाएगा मुझे इसको इसकी हेल्प से निकालना पड़ेगा, इतना हीट वो होगी इसमें। वो डरो मत, बम नहीं है और पीछे हो रहे हैं, फटेगा नहीं ऐसे। फटेगा तो देख लेंगे, झेल लेंगे। ये है। अब मैं इसको जलाता हूँ। अब इसको मैं अगर बर्न करूंगा तो क्या होगा मैं देखूंगा। तो अब अगर मैं इसको जलाऊं, अब जलाऊंगा भी ऐसे नहीं, मैं थोड़ा दूर होके। पंखा बंद कर दो पहली बात। मेरे को दूर से क्यों करना पड़ रहा है इसको, अभी आप लोग को पता चल जाएगा।
मैं इसको दूर से ऐसे करके क्यों जला रहा हूँ, ये जलाने के लिए मैं थोड़ा अलग वो कर रहा हूँ क्योंकि दूर से जलाना है मुझे। Once more! या बूम, कैसी आई? बूम बूम बूमरा।